व्हाट्स गोइंग ऑन गाइस, कैसे हैं हम सभी लोग। वेलकम बैक टू माय न्यू गेम प्ले वीडियो। सो गाइस, आज हम खेलने जा रहे हैं एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। और मैंने बहुत सारी डीएलएस खेली है, तो मैंने कहा था वीडियो में कि मैं अपनी अब नई गेम्स लाऊंगा। तो आज से मेरी नई गेम्स की सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ी थोड़ी हम डीएलएस की भी डालेंगे, लेकिन कुछ दिनों बाद कुछ दिन अभी अलग अलग गेम्स खेलेंगे। और अभी देखते हैं, चलते हैं मैच की तरफ। और ये भी हमने लगाया है। और हमारी अभी एक जीप खुली थी, और लेवल 2 पे खुलती है, तो वो खुल गई। पता नहीं कैसे खुल गई, बस खुल गई। जल्दी सो जा भाई, हो जा। हो गया, हो गया। तो चलते हैं अभी, ज़रा चलते हैं ज़रा अभी। भगाओ भगाओ भगाओ। नहीं नहीं नहीं, इजी। चलो। 270 पे गए थे हम। नहीं, स्किड खा गई गाड़ी। पहाड़ के ऊपर तो नहीं लगी, नहीं लगी। अभी हम एक जहाज़ का साइन आ रहा, हो सकता है अभी हम ये में पहले अभी पूरी सिटी एक्सप्लोर करवाएंगे कि पूरी सिटी देख ले। फिर स्किट बच की बच की बच की बच की बच की बच की पूरी सिटी एक्सप्लोर करेंगे। और ये भी हमें एयरपोर्ट ले आए हैं। एयरपोर्ट जा रहे हैं, एयरपोर्ट की उतराई चढ़ते हैं और चलते हैं। ये क्या हो गया? लोडिंग जोन प्लीज वेट। अच्छा, वो सही है। हमारा एक रिवॉर्ड भी खुल गया। और वेलकम टू द एयरपोर्ट। बैरियर तोड़ के चलेंगे हम। ये तोड़ते हैं बैरियर। 290 पे जाने लगे थे, साथ ही गाड़ी ठुक गई हल्की सी। लेकिन आप गाड़ी यहाँ से रिपेयर भी कर सकते हो। जो रिपेयर का ऑप्शन नहीं आ रहा अब यहाँ से, जो अभी मुझे ऑप्शन आ रहा था कि फिर से वही, और फिर प्लीज़ लोडिंग जोन प्लीज। अभी हम पहुँच चुके हैं डेजर्ट वाली साइड पे। और ये क्या था? अच्छा, ये एक्सप्लोर करवा रहे थे। ये 270। गाइस, मैं आपको ये बता रहा था कि ये थोड़ी सी बीच में हैंग हो रही होगी, क्योंकि मैं भी ये पहली दफ़ा खेल रहा हूँ, तो ये मेरे से थोड़ी सी सही चल नहीं रही हूँ भाई। क्या होगा डालेगा। और ये थोड़ी सी हैंग होगी मेरे से, क्योंकि मैं नया नया खेल रहा हूँ एक गेम। मुझे नहीं पता ये गेम कैसी है भाई। अब सिटी पे जाने के भी तीनों जगह जाने के अलग अलग जोन है भाई। और हम अभी फिर पहुंच गए हैं गैराज की तरफ। सो गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो का एम है 100 लाइक्स। ओके, और अभी हम चलते हैं गैराज के अंदर और गेम बंद करते हैं। और अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़ गाइस। कैसे, बाय बाय।